हाय फ्रेंड्स, मैं अपने चैनल iTech क्लासेस में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम सीखेंगे इंसर्ट माउस क्लिक कमांड का यूज ऑटोमेशन एनीवेयर में। दोस्तों, इंसर्ट माउस क्लिक कमांड का यूज हम ऑटोमेशन एनीवेयर के थ्रू किसी जगह क्लिक करवाने के लिए यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एप्लीकेशन है या वेबसाइट है जहाँ में इमेज के लिंक पे क्लिक कराना होता है या मेनू आइटम पे क्लिक कराना होता है, तो उस सब चीज़ों या बटन पे क्लिक कराना होता है, तो उन सब चीज़ों के लिए हम इंसर्ट माउस क्लिक का यूज करते हैं। तो एक छोटे से एग्जांपल से आइए दोस्तों हम समझते हैं इंसर्ट माउस क्लिक का यूज, कि हम उसे यूज कैसे करते हैं, उसका यूज क्या है। तो उसके लिए दोस्तों मैंने एक नोटपैड का एग्जाम्पल लेता हूँ। इसके लिए मैंने एक नोटपैड ओपन कर लिया है। अब जैसे मैं चाहता हूँ कि मैं एडिट पे क्लिक करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे हम इंसर्ट माउस क्लिक का यूज करेंगे। तो इसके लिए आइए दोस्तों हम एक छोटा सा कोड लिखते हैं। तो उसके लिए इंसर्ट माउस क्लिक को हम अपने टास्क पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे। सेलेक्ट टाइटल, सेलेक्ट द विंडो पे आपको हमेशा की तरह विंडो टाइटल यूज करना होगा। अब कैप्चर पे क्लिक करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जब आप एक कैप्चर पे क्लिक करोगे तो आपका माउस का लेफ्ट बटन ऑलवेज क्लिक, मतलब जब आप कैप्चर पे क्लिक कर रहे हो तो आपको अपना माउस का लेफ्ट बटन को छोड़ना नहीं है, प्रेस करके ही रखना है। ठीक है दोस्तों, अगर आप इसे प्रेस करके नहीं रखोगे तो ये प्रॉपर उस एरिया को कैप्चर नहीं कर पाएगा जिस एरिया पे हमें क्लिक करवाना है। तो उसके लिए हम कैप्चर पे क्लिक करेंगे, माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखेंगे और जहाँ पे क्लिक कराना वहाँ पे माउस को मूव करेंगे। जैसे मुझे एडिट पे क्लिक कराना है तो मैंने जैसे एडिट पे मूव कर लिया। अब मैं माउस को छोड़ दूँगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे माउस को मैंने छोड़ दिया है। अब आइए इसको, यहाँ पे टाइटल आ गया हमारे एप्लीकेशन का। यहाँ पे हमें कितने डिले पे, मतलब कितने टाइम पे क्लिक कराना कितने वेट कराना, उसके लिए यूज होता है ये डिले का कमांड। आइए दोस्तों इसे सेव करके रन करते हैं। देखिए दोस्तों, इसने वहाँ पे क्लिक कर दिया। ऐसे ही अगर आप चाहते हैं कि व्यू पे क्लिक करें तो इसके लिए आप व्यू पे कैप्चर कर लीजिए। जैसे मैंने व्यू पे किया, मैंने यहाँ पे कैप्चर कर लिया व्यू को। हाँ, मैंने यहाँ पे ओके प्रेस कर दिया। तो दोस्तों अब ये देखना कि आप लोग ये पहले एडिट पे क्लिक करेगा, उसके बाद ये व्यू पे क्लिक करेगा। मैं यहाँ से रन करता हूँ व्यू पे क्लिक करवाने के लिए। रन फॉर्म जैसे स्टेप किया मैंने। देखिए दोस्तों, इसने व्यू पे क्लिक कर दिया। इस तरह से दोस्तों हम माउस क्लिक का यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसमें कुछ और फीचर्स हैं जिसका हम यूज कर सकते हैं माउस क्लिक में। इसके लिए हम एडवांस व्यू पे जाएंगे। एडवांस व्यू पे जाने के लिए डाउन एरो पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों देखिए हमारे पास कुछ ऑप्शन है। बटन, इवेंट, रिलेटिव टू। बटन दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे माउस में 3 बटन होते हैं। लेफ्ट बटन, मिडिल बटन विच इज स्क्रॉल बटन बोल सकते हैं आप, एक राइट बटन मतलब राइट क्लिक के लिए। इसी तरह अपने माउस से इवेंट करवा सकते हो, सिंगल क्लिक, डबल क्लिक। तो वहाँ पे आपको ये करना होगा रिलेटिव टू स्क्रीन और विंडो। आपका जो एप्लीकेशन है वो किस चीज़ से रिलेटिव है, मतलब आपने देखा होगा बहुत से वेबसाइट में एक पॉपअप स्क्रीन भी आती है। ठीक है दोस्तों, तो उस केस में आपको रिलेटिव टू विंडो सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर मैंने अभी नोटपैड पे जैसे मैं काम कर रहा हूँ, ये पूरी एक स्क्रीन है, एक इंडिविजुअल है, ये किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, इसलिए स्क्रीन पे अगर मैं इसे विंडो पे रिलेटिव कर देता हूँ तो उस केस में ये कोड काम नहीं करता। तो आइए दोस्तों एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे मैंने एडिट के व्यू के लिए लिया हुआ, मैं यहाँ पे विंडो पे सिलेक्ट करता हूँ। देखिए कोऑर्डिनेट वगैरह सब चेंज हो जाते हैं, तो क्योंकि ये उस पर काम करने के लिए बोलता है। तो अब इसे हम सेव करके रन करते हैं। हमने रीसेटिंग की है इसकी, तो मैं भी आइए देखता हूँ क्या होता है। जैसा कि देखा दोस्तों, आपने इस पर क्लिक किया है क्योंकि हमने इसकी रीसेटिंग कर दी थी, बट
यहाँ पे आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि स्क्रीन और विंडो में डिफरेंस अगर कोई साइड पे पॉपअप पे अगर आती है तो उसके लिए आप रिलेटेड टू को सिलेक्ट करके कर सकते हैं। अब मैं एक एग्जांपल जैसे आपको दिखाता हूँ राइट क्लिक का। तो जैसे मैंने यहाँ पर राइट क्लिक बटन पे क्लिक किया और सेव किया। सॉरी दोस्तों, मैं से कहाँ पे राइट क्लिक कराना, जैसे मुझे यहाँ पे राइट क्लिक कराना, मैंने इस एरिया को सिलेक्ट कर लिया, एरिया को सिलेक्ट किया। एडवांस व्यू पे जाके मैं राइट क्लिक सेलेक्ट करूँगा, राइट बटन कर लिया। देखना दोस्तों ये वहाँ पे राइट क्लिक करेगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने माउस क्लिक इवेंट कमांड को यूज करके किसी भी एप्लीकेशन को अपने ऑटोमेशन टास्क से ऑटोमेट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों उसने वहाँ पे राइट क्लिक कर दिया। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको इंसर्ट माउस क्लिक कमांड का यूज़ समझ में आ गया होगा, उसे यूज कैसे करते हैं, उसका यूज क्या है। फिर भी आपको कोई क्वेरी है, डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।